इंडिया ने अमेरिका से 3.6 बिलियन डॉलर की डील रोक दी है क्योंकि ये डील इंडिया को 50% महंगा पड़ रहा था, जिसका रीजन है अमेरिका का 50% का इंडिया पर टैरिफ लगाना। दरअसल ये डील P8I मेरी टाइम पेट्रोल जेट के लिए थी, जो समुद्र में सर्विलांस और सिक्योरिटी के लिए यूज होते हैं। बट टैरिफ, इन्फ्लेशन और सप्लाई चेंज के बाद एयरक्राफ्ट की कॉस्ट लगभग 50% बढ़ गई है, इसलिए इंडिया ने इस डील को रिव्यू पर डाल दिया है। इसका मतलब इंडिया के डिफेंस प्रोजेक्ट में डिले हो सकता है, बट अमेरिका को टैरिफ से रेवेन्यू और नेगोशिएशन लेवरेज मिल रहा है, जो कि इंडिया के लिए स्ट्रेटेजिक सिग्नल है और यूएस के लिए पॉलिटिकल जीत। बट आप क्या सोचते हैं, ये रुकावट सही डिसीजन है या नहीं? कमेंट कीजिए।